Hello kids, welcome back to your computer class. So in our last class we have completed Windows 7 and now see, we have completed this self-evaluation and now today we will start this chapter, that is fun with MS Paint. Okay, so we are going to start this chapter, fun with MS Paint. So now what are the topic that we have to cover in this chapter? Now see, the topic that we have to cover in this chapter is MS Paint, MS Paint window, option in the home tab, option in the view tab, color palette, tools in paint, resize and skew, flip and rotate, zoom in, zoom out, copy and paste, cut and paste, crop image and saving image. These all things we have to do today. Achha. Now one more thing, you have already studied paint in your previous classes and we have also done lots of activities based on MS Paint. Now we have also done lots of activities based on MS Paint. Now, so MS Paint, to draw on a paper you need pencil, rubber, scale and color. Hai na? Suppose you are asked to draw something on a paper, then what you need? You need these stuffs. You need a paper, you need a pencil, rubber, scale and color. Now to draw on a computer, now next is what? To draw on a computer you need MS Paint. To draw on computer, suppose if I want to draw here in the screen, I need MS Paint, hai na? Paint helps you to draw objects on a computer. So paint helps us to draw objects on a computer. Computer pe draw karne mein they help us. Okay, MS Paint is a program that is used to create. So what is MS Paint basically? MS Paint is a program that is used to create shapes, drawing. To draw shapes and figure, you can use different tools like line tool, curve tool, polygon tool, rectangle tool, oval tool, pencil tool. And these all are the tools that is available there in MS Paint. These all tools are available in MS Paint. Okay, so we can draw on the screen with the help of these options like rectangle tool, oval tool, polygon tool, etc. Okay, next is what? Starting MS Paint. Next thing is what? Starting MS Paint. Now how we can start MS Paint? Now to start MS Paint, you have to follow the following steps. To start the MS Paint, you need to follow the following steps. First is what? Click on the start button. What is the first thing that you have to do? You have to click on the start button. Then click on the all program. Then accessories. And then paint. Okay, start. All program, accessories and paint. These all are the options that we are having here in MS Paint. Okay, so the MS Paint program will appear on your computer screen. So MS Paint program will appear on computer screen. Now MS Paint window. Next is what? MS Paint window. So let us see what are the components that is available there in MS Paint window. Okay, so let us read it. So after you open MS Paint, you will see that the interface is much more modified. ठीक है, अब क्या WordPad की तरह MS Paint में भी क्या है? MS Paint भी काफी हद तक क्या हो गया? Modified हो चुका है. अब यहाँ पे क्या हो गया है? अब हमारे पास यहाँ पे टैब्स है. नाउ ऑल द टूल बार्स आर ऑन द टॉप साइड. पहले क्या था ना, ये सारे टूल बार कहाँ थे? साइड में होते थे. सारे टूल बार इस साइड होते थे. अभी क्या हुआ, सारे टूल कहाँ हो गए? देखो, सारे टूल हमारे टॉप पे हो गए. वॉक एरिया के ऊपर हमारे पास सारे टूल्स अवेलेबल हैं. ओके,
Now, so there are different components like paint button, quick access toolbar, tabs, color palette, etc. Okay, now quick access toolbar. First thing is what? Quick access toolbar. देखो नाम से ही क्लियर है, क्विक एक्सेस टूल बार मीन्स व्हाट? दैट यू विल बी एबल टू, क्विक एक्सेस टूल बार मीन्स व्हाट? यू विल बी एबल टू एक्सेस द टूल्स क्विकली विद द हेल्प ऑफ व्हाट? विद द हेल्प ऑफ क्विक एक्सेस टूल बार. सो ऑन द टाइटल बार देयर इज अ क्विक एक्सेस टूल बार विद सम ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट बटन, सेव, अनडू एंड रीडू. सेव, अनडू एंड रीडू. Okay, save, undo, and redo. These are the buttons that are available there in quick access toolbar. Achha, one more thing, you can modify it also. If you want, no, you can modify them also. आप इन्हें modify भी कर सकते हो. You can modify the quick access toolbar. Now, after quick access toolbar, next thing is what? Next is paint button. Under the quick access toolbar, there is a main toolbar. The first button on the left side is the paint button, which opens up the main menu of the MS Paint. Which open up the main menu of the MS Paint. MS Paint का main menu. चलो पहले quick access toolbar मैम आपको दिखाएं. Okay. Now see, paint application, paint software is open in front of you. Now see, first of all, I'm going to show you the quick access toolbar. सबसे पहले I'm going to show you the quick access toolbar. So see, this is what? This is quick access toolbar. This is what? This is quick access toolbar. है ना? देखो यहाँ पे ऑप्शन, अंडू ऑप्शन एंड रीडू ऑप्शन. सेव, अंडू एंड रीडू ऑप्शन यू कैन गेट इजी इन द क्विक एक्सेस टूल बार. क्विक एक्सेस टूल बार में यू विल गेट दीज ऑप्शन इजीली. सेव, अंडू एंड रीडू. ठीक है. एंड ऑल्सो वन मोर थिंग, यू कैन कस्टमाइज इट ऑल्सो. ठीक है, आप यहाँ पे अपनी इच्छा के, अपने नीड के अकॉर्डिंग यू कैन एड और add or delete the option. Suppose if you don't want undo and redo, so you can change them, you can unclick them. Chalo dekhte hain kaise you can customize your, let us see how you can customize your paint option. I mean you can customize your quick access toolbar. Okay. Now you can see here, save, undo and redo command. And इसके बगल में you can see a drop down arrow. इसके बगल में you can see a drop down arrow. तो once you will click, so once you will click the drop down arrow, what you will get on your screen? See, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन आर अवेलेबल लाइक न्यू, ओपन, प्रिंट, प्रिंट प्रीव्यू, सेंड ईमेल. सो इफ आई क्लिक ऑन प्रिंट, नाउ सी व्हाट हैपन, आई एम ऑल्सो गेटिंग प्रिंट ऑप्शन. पहले तो आई वॉज ओनली हैविंग सेव, अनडू एंड रीडू, बट नाउ आई एम हैविंग प्रिंट ऑप्शन ऑल्सो. है ना? आई एम हैविंग प्रिंट ऑप्शन हेयर ऑल्सो. ओके, नाउ इफ आई वॉन्ट टू रिमूव प्रिंट फ्रॉम हेयर, सो वॉट आई विल डू, आई विल जस्ट अनचेक इट. I will just untick the option and what will happen? Print option क्या हो जाएगा भाई? मेरी स्क्रीन से print option remove हो जाएगा. Okay, so this is about quick access toolbar. This is all about quick access toolbar. Now the next thing that we have to study is paint button. Okay, next thing that we have to study is paint button. So under the quick access toolbar there is a main toolbar, that is paint button.
ओके क्लास, नाउ लेट अस अंडरस्टैंड अबाउट द पेंट बटन। तो देखो क्या हो रहा है कि अंडर द क्विक एक्सेस टूल बार देयर इज अ मेन टूल बार। ठीक है, क्विक एक्सेस टूल बार के नीचे क्या है, एक मेन टूल बार है। ठीक है, द फर्स्ट बटन ऑन द लेफ्ट साइड इज द पेंट बटन। फर्स्ट बटन ऑन द लेफ्ट साइड क्या है, पेंट बटन है। ठीक है, ये ओपन अप करता है मेन मेनू ऑफ एमएस पेंट। एमएस पेंट के मेन मेनू को ये क्या करता है, ओपन करता है। ठीक है ना, तो अभी चलो फिर से एक बार पेंट ओपन करते हैं और फिर वहां पे देखते हैं हम पेंट बटन को। ठीक है, नाउ देखो, अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे हमारे पास और क्विक एक्सेस टूल बार के पास क्या है, हमारे पास एक पेंट बटन। यहाँ पे देखो ढेर सारे क्या है, छोटे छोटे क्या है, ढेर सारे यहाँ पे आपको छोटे छोटे बॉक्सेस दिख रहे हैं। ठीक है, अभी हमें आज उन्हीं सारे बॉक्सेस के बारे में क्या करना है, हमें पढ़ना है। ठीक है, देखो यहाँ पे जो फाइल है, अब इसी फाइल को व्हाट वी कॉल इट पेंट बटन। तो जब हम इस फाइल को क्लिक करेंगे व्हाट वी विल गेट डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स लाइक न्यू, ओपन, सेव, सेव एज, प्रिंट, सेंड एन ईमेल। मतलब अगर हमें न्यू फाइल खोलनी है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। ठीक है, अगर मुझे न्यू फाइल खोलनी है तो आई विल क्लिक ऑन न्यू। देन अगर मुझे कुछ ओपन करना है, कोई फाइल है, जैसे यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट दिख रहा है, सपोज आई वांट टू ओपन दैट स्क्रीनशॉट, तो आई विल ओपन दैट। देन आई एम हैविंग द सेव, सेव कर सकती हूँ मैं। देन आई एम हैविंग द सेव एज बटन, मतलब जो फाइल आ गई है मेरे पास उसको मैं चाहूँ तो अलग अलग तरीके से क्या कर सकती हूँ, आई कैन सेव दैट बटन। ठीक है, देन द नेक्स्ट वन इज प्रिंट। अगला क्या है, अगला आई एम हैविंग द प्रिंट। ठीक है, फाइन, सो द नेक्स्ट इज प्रिंट। प्रिंट के बाद अगला क्या है, सेंड इन ईमेल, ईमेल है। देन प्रॉपर्टीज, अबाउट पेंट, एग्जिट, ये सारे बटन्स क्या हैं, पेंट बटन के अंदर क्या होते हैं, मौजूद होते हैं। अच्छा, अब बात आती है टैब्स की। ठीक है, डिफरेंट टैब्स की। नाउ जब हम पेंट की बात करते हैं तो पेंट में हमारे पास क्या होता है, दो टैब मौजूद होते हैं। ठीक है, पेंट में हमारे पास क्या होते हैं, पेंट में हमारे पास दो टैब मौजूद रहता है। ठीक है, वो दो टैब कौन से हैं, होम टैब एंड द व्यू टैब। होम टैब एंड व्यू टैब आर द टू टैब दैट आर अवेलेबल इन एमएस पेंट। एमएस पेंट में ये दो टैब क्या होते हैं, मौजूद होते हैं, होम टैब एंड व्यू टैब। हम इन दो टैब्स की बात कर लिए, होम टैब एंड व्यू टैब की हमने बात कर ली। ठीक है, तो जब हम इन दोनों की बात कर ले रहे हैं, होम टैब एंड व्यू टैब की हमने बात कर ली, तो नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट थिंग। होम भी टैब हो गया, व्यू टैब हो गया। ठीक है, नाउ सो इन द होम टैब यू विल गेट ऑल द मेन एडिट इमेज एडिटिंग टूल्स दैट यू विल वर्क विथ। तो वो सारे इमेज एडिटिंग टूल जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी दैट यू विल गेट इन होम टैब। होम टैब में वो सारे टैब्स आपको मिलेंगे। ठीक है, तो होम टैब एंड द व्यू टैब, होम टैब एंड व्यू टैब। ठीक है, यहाँ पे देखो, अब अगर मैं इस स्क्रीन पे आपको दिखाना चाहूँ, ठीक है, कहाँ गया भाई, या अगर मैं इस स्क्रीन पे आपको दिखाऊं तो आप देखोगे होम टैब और व्यू टैब। और इसको थोड़ा और ध्यान से अगर देखा जाए तो देखो होम टैब के अंडर में वो सारे बटन्स हैं, वो सारे ऑप्शंस हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपनी इमेज को एडिट करके ब्यूटीफुल बना सकते हैं। होम टैब के अंदर वो सारे बटन्स हैं जिनसे हम क्या कर सकते हैं, अपनी इमेज को एडिट करके व्हाट वी कैन डू, वी कैन ब्यूटीफाई देम। हम उन्हें क्या कर सकते हैं, हम उन्हें ब्यूटीफाई कर सकते हैं। ठीक है, कलर पैलेट भी मौजूद है हमारे पास, यहाँ पे हमारे पास क्या मौजूद है, वी आर हैविंग द कलर पैलेट ऑल्सो। ठीक है, कलर पैलेट भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, तो होम टैब एंड द व्यू टैब, फाइन, नाउ मूविंग अहेड।
ठीक है, तो होम टैब में यू विल गेट ऑल द इमेज एडिटिंग टूल। सिमिलरली इन द व्यू टैब, व्हाट विल हैपन इन द व्यू टैब? नाउ होम टैब, व्यू टैब, व्यू टैब में क्या होगा? इन व्यू टैब यू कैन जूम इन और जूम आउट और सी एन इमेज इन फुल स्क्रीन मोड। सो ठीक है, दिस यू कैन डू इन व्यू टैब, यू कैन जूम इन और जूम आउट और सी एन फुल इमेज इन द स्क्रीन मोड। ठीक है, तो चलो एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे हम गए और जब हम व्यू टैब पे क्लिक कर रहे हैं, सो व्हाट वी आर गेटिंग, व्यू टैब पे क्लिक करने पे हमें क्या मिल रहा है? यहाँ पे देखो, जूम इन, जूम आउट, परसेंट, रूलर, ग्रिड लाइन, स्टेटस बार, फुल स्क्रीन, ये सारे ऑप्शंस क्या हैं? यहाँ पे हमें दिख रहे हैं। फाइन, देखो अगर हम यहाँ पे ग्रिड लाइन कर दे, तो देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है मेरी स्क्रीन पे क्या हो गए हैं, पूरे ग्रिड्स आ गए हैं। तो अब अगर मुझे कुछ ड्रॉ करना है तो देखो उसके बैकग्राउंड में क्या दिखेगा, ग्रिड्स दिखेंगे। ओके, नाउ कलर करने के बाद, कलर करने के बाद भी देखो यहाँ पे क्या है, ग्रिड्स क्या है, अवेलेबल है। ओके नाउ, सो इन द व्यू टैब यू कैन जूम इन और जूम आउट और सी एन इमेज इन फुल स्क्रीन मोड। सो यू कैन सी एन इमेज इन फुल स्क्रीन मोड। ठीक है, नाउ होम टैब में भी क्या होता है, होम टैब में भी क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन होते हैं जो कि अवेलेबल होते हैं। होम टैब में भी डिफरेंट ऑप्शन क्या होते हैं, अवेलेबल होते हैं। ठीक है, होम टैब में कौन कौन से ऑप्शन अवेलेबल है? ओके नाउ, सो अब जब हम बात होम टैब की करेंगे, तो होम टैब में देखो क्या हो रहा है, जब भी हम होम टैब पे क्लिक करते हैं, अगर मैं आपको पेंट में भी दिखाऊं, तो देखो पेंट में, होम टैब में जैसा कि अभी मैंने बताया, सारे ऑप्शन, ढेर सारे ऑप्शन जो कि एडिटिंग से रिलेटेड हैं, जो कि इमेज एडिटिंग से रिलेटेड है, वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप शेप ड्रॉ कर सकते हो एंड थिंग्स लाइक दैट। नाउ बट सेम चीज अगर आप व्यू टैब की हम बात करें, व्यू टैब की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे ग्रिड लाइन है, यहाँ पे आप ग्रिड लाइन लगा सकते हो, रूलर लगा सकते हो, ये सारी चीजें। आप देखो यहाँ पे रूलर लगाने से क्या हुआ, यहाँ पे क्या होगा, ये रूलर लग गए हैं। ओके, नाउ क्लास, ठीक है, तो यहाँ पे देखा होम और व्यू टैब हमने देखा। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट देखने वाले हैं ऑप्शंस दैट आर अवेलेबल इन द होम टैब। ठीक है, तो अभी हमने क्या देखा कि हो टैब्स, कितने टैब्स हुए, टू टैब्स हो गए, व्यू एंड होम, होम एंड व्यू आर द टू टैब्स अवेलेबल देयर। ठीक है, होम एंड व्यू टू टैब्स वहां पे अवेलेबल हैं। एंड होम टैब का क्या काम होता है, उसमें ढेर सारे ऐसे टूल्स होते हैं जिससे कि हम इमेज एडिटिंग कर सकते हैं। व्यू टैब क्या होता है, व्यू टैब के अंदर हमें ऐसी चीजें मिलती हैं जिससे कि हम इमेज को क्या कर सकते हैं, इमेज को हम बड़ा छोटा इस तरह करके एडिट कर सकते हैं। ठीक है, अब देखो जूम इन जूम आउट वाला जो भी फीचर होता है ना, वो भी होम टैब में हमें मिलता है। जूम इन जूम आउट वाला जो फीचर होता है, वो भी हमें कहाँ मिलता है, होम टैब में ही मिलता है। ठीक है, ओके, नाउ क्लास, नाउ लेट अस सी व्हाट आर द ऑप्शंस अवेलेबल हियर। अब देखो यहाँ पे आपको पेस्ट, कट, कॉपी ऑप्शन इन द होम टैब में ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे देखो अगर मैं होम पे क्लिक करूँ तो देखो, और वेट, लेट मी रिमूव द ग्रिड लाइन, मैंने ग्रिड लाइन हटा दी, और जब मैं यहाँ पे होम पे क्लिक कर रही हूँ तो देखो ढेर सारे ऑप्शन यहाँ पे क्या है, मुझे, मेरे लिए यहाँ पे अवेलेबल है। ओके, सो जैसा कि आप देख सकते हो, पेंट एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है ना। पेंट में काम करके क्या आता है हमें, पेंट में काम करने से हमारी क्रिएटिविटी जो होती है वो एनहांस होती है। ओके, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू स्टार्ट इज ऑप्शंस इन द होम टैब। ओके, सो लेट अस रीड
अबाउट ईच वन ऑफ देम। देखो अभी हमारे पास यहाँ पे कितने सारे ऑप्शंस हैं, वी कैन एडिट कलर ऑप्शन, वी आर हैविंग एडिट कलर ऑप्शन, कलर पैलेट, बैकग्राउंड कलर, फोरग्राउंड कलर, शेप साइज, डिफरेंट साइज ब्रशेस, फिल विद कलर, साइज एंड स्क्यू, पेस्ट, कट, कॉपी, सेलेक्शन, है ना, दीज ऑल आर द ऑप्शन दैट वी आर हैविंग, दीज ऑल आर द ऑप्शन दैट वी आर हैविंग हियर इन विच टूल, दीज ऑल आर द ऑप्शन दैट वी आर हैविंग इन होम टैब, है ना, होम टैब में ये सारे ऑप्शन वी आर ऑलरेडी हैविंग। नाउ सी, अच्छा चलो अब एक नई फाइल लेके मैं एक एक करके आपको सारी ऑप्शन समझाती हूँ। ओके नया ऑप्शन लिया, अभी भी इस पे ग्रिड्स दिख रही हैं, तो चलो ग्रिड्स को क्या करें, ग्रिड्स को ऑफ कर दें, ग्रिड लाइन हटा दिया हमने, ठीक है, वापस से होम टैब में। नाउ देखो दिस इज व्हाट होम टैब, होम टैब में हियर वी आर हैविंग इमेज देन टूल्स, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ पे देखो फर्स्ट इज व्हाट पेंसिल टूल, तो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ पेंसिल टूल, यू कैन ड्रॉ अ फ्री फॉर्म लाइन, यू कैन ड्रॉ अ फ्री फॉर्म लाइन, क्लिक किया पेंसिल पे, कलर चूज कर लिया, और अब आप क्या कर सकते हो, साइज भी चूज कर लो, चलो इसकी साइज बढ़ा लेते हैं, और नाउ व्हाट यू कैन डू, यू कैन स्क्रिबल हियर व्हाट एवर यू वॉन्ट, है ना, यहाँ पे जो भी आपका मन है आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो, व्हाट एवर यू वॉन्ट टू ड्रॉ हियर यू कैन ड्रॉ हियर, ठीक है। देखो पेंसिल जैसे आप अपनी नॉर्मल पेंसिल यूज करते हो, तो दैट इज सेम फंक्शन यहाँ पे इस पेंसिल का भी होता है, ठीक है, इस पेंसिल का भी सेम फंक्शन होता है। ओके नाउ आफ्टर द पेंसिल टूल, सी दिस इज व्हाट, आफ्टर द पेंसिल टूल नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, नेक्स्ट थिंग इज फिल विथ कलर टूल, तो क्लिक ऑन फिल विथ कलर और कोई कलर चूज कर लिया, चलो मैंने गोल्ड कलर ही चूज किया और इस पे एंटर किया, सी व्हाट हैपेंड, मेरी पूरी स्क्रीन कैसी हो गई, गोल्डन हो गई, है ना, मेरी पूरी स्क्रीन क्या हो गई, कलर से फिल हो गई। तो नाउ व्हाट आई कैन डू, अब यहाँ पे भी मैंने पेंसिल लिया, फिर मैंने ब्लैक कलर चूज किया, और यहाँ पे मैं क्या कर सकती हूँ, यहाँ पे मैं कुछ ड्रॉ कर सकती हूँ, वॉट एवर आई वॉन्ट आई कैन ड्रॉ हेयर, सी इट इज लुकिंग गुड, दिस इज अ गुड कॉम्बिनेशन, ब्लैक एंड ऑरेंज और ब्लैक एंड गोल्ड इज अ गुड कॉम्बिनेशन, इट इज लुकिंग गुड हेयर, सी नाइस नो। ओके वेरी नाइस, है ना, अच्छा लग रहा है ना, एंड वी कैन ड्रॉ बर्ड्स ऑल्सो, स्मॉल स्मॉल सी बर्ड वी कैन ड्रॉ, सो दीज आर द ऑप्शन दैट वी कैन यूज टू ब्यूटिफाई अवर पेंटिंग, ठीक है, ये तो हो गया। नाउ नेक्स्ट इज वॉट टेक्स्ट टूल, अब अगली कौन सी टूल है हमारे सामने, वी आर हैविंग टेक्स्ट टूल, सो वॉट आर द फंक्शन ऑफ टेक्स्ट टूल, क्लिक ऑन द टेक्स्ट टूल, ठीक है, अब यहाँ पे सपोज आई वॉन्ट टू टाइप समथिंग, यहाँ पे मैंने डाल दिया, अंडरलाइन हटाया, इटैलिक हटाया, बोल्ड हटा दिया, ठीक है, चलो अब लेट अस ट्राई हियर, तो यहां पे मैंने टाइप किया कैपिटल ट्री, सी अभी मेरा मन है कि मैं इस फॉन्ट में ना टाइप करके सिंपल फॉन्ट में टाइप करूं, ठीक है, तो मैंने इसे डिलीट किया एंड दोबारा से मैंने टाइप किया ट्री, सी दिख रहा है आपको यहाँ पे, है ना, तो दिस इज हाउ दीज टूल्स वर्क, ठीक है। तो अभी तक हमने कौन कौन से टूल्स देखे, पेंसिल टूल, फिल बकेट टूल, फिल कलर टूल एंड टेक्स्ट टूल, ये तीन टूल्स हमने देखे। ओके दीज आर द ऑप्शंस दैट आर अवेलेबल हियर, ठीक है, चलो अब अगला इज वॉट, नेक्स्ट इज वॉट, दिस इज सी
मैग्नीफायर। सो इफ आई क्लिक ऑन मैग्नीफायर और मैं इस पे क्लिक करूँ तो सी व्हाट हैपन, मैं इसको क्या कर पा रही हूँ, मैं इसको बड़ा करके देख पा रही हूँ, है ना। देखो मैं इसको बड़ा कर करके देख पा रही हूँ। ओके तो देखो मैग्नीफाइंग से क्या हुआ, ये पिक्चर क्या हो गई, खूब बड़ी सी पिक्चर हो गई, इतनी बड़ी पिक्चर हो गई कि हमारे सिंगल स्क्रीन पे आ भी नहीं रही है ना। तो दिस इज द फंक्शन ऑफ मैग्नीफाइंग टूल। मैग्नीफाइंग टूल से क्या होता है, वी कैन फिल द कलर और वी कैन मैग्नीफाइड, मतलब मैं क्या कर सकती हूँ, इमेज को क्या कर सकती हूँ, बड़ा छोटा करके देख सकती हूँ। अच्छा नाउ नेक्स्ट इज ब्रश टूल। नेक्स्ट टूल दैट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू इज ब्रश टूल। चलो ब्रश टूल भी करके देखते हैं। ब्रश टूल ऑल्दो मैंने आपको पहले समझाया है बट स्टिल टुडे ऑल्सो देखो ब्रश टूल में यू विल गेट डिफरेंट ऑप्शन ऑफ ब्रश, लाइक दिस इज ब्रश, दिस इज कैलीग्राफी, दिस इज कैलीग्राफी टू एंड दिस इज स्प्रे। ओके सो आई विल चूज द फर्स्ट वन। सी फर्स्ट वन इज सिंपल ब्रश टूल एंड इफ आई क्लिक ऑन सेकेंड वन दिस इज कैलीग्राफी। कैलीग्राफी मीन्स इफ आई वॉन्ट टू राइट एनीथिंग विथ इट आई कैन डू इट। ओके नाउ लेट अस सी द थर्ड वन। टू ब्रशेस हमने देखा, नाउ थर्ड वन इज कैलीग्राफी टू। क्वाइट डार्कर देन द फर्स्ट वन। ओके नेक्स्ट इज स्प्रे। दिस इज वन ऑफ माई फेवरेट। देखो स्प्रे से क्या, जैसे आप लोग टूथब्रश पेंटिंग करते हो ना, ब्रश पेंटिंग जहाँ पे आप ब्रश को अपने थंब की मदद से ऐसे स्प्रे करते हो स्क्रीन पे, देखो ये ऐसा ही वर्क करता है, दिख रहा है, इट इज वर्किंग लाइक स्प्रे। ये किसकी तरह वर्क कर रहा है, एक स्प्रे की तरह इट इज वर्किंग लाइक अ स्प्रे स्प्रे। ओके नाउ नेक्स्ट इज व्हाट आफ्टर दिस, दिस इज व्हाट, वॉटर कलर ऑयल ब्रश। अब देखो ऑयल ब्रश कैसे काम करता है, देखो ये कितना डार्क डार्क है ना, देखो इसका फॉन्ट साइज भी क्या है, इसका स्ट्रोक साइज क्या है, डार्क है ना। ये किसकी तरह वर्क करता है, ऑयल ब्रश की तरह, ठीक है। अच्छा ठीक है, आफ्टर द ऑयल ब्रश नेक्स्ट इज व्हाट, मार्कर। अब देखो जैसे मार्कर एकदम डार्क डार्क सा होता है, दिस विल ऑल्सो वर्क लाइक दैट, है ना, दिस विल ऑल्सो वर्क लाइक दैट। ओके नाउ आफ्टर द मार्कर नेक्स्ट दिस इज व्हाट, नो दिस इज मार्कर, दिस वन वॉज क्रेयॉन, दिस इज मार्कर। सी डिफरेंस बिटवीन द स्ट्रोक्स, देख पा रहे हो ना स्ट्रोक्स में कितने डिफरेंस है, सारे जितने भी ब्रश टाइप है उनके स्ट्रोक्स में कितने कितना ज्यादा डिफरेंस है। नाउ दिस इज व्हाट नेचुरल पेंसिल। अब ये हमारा नेचुरल पेंसिल की तरह वर्क करेगा, देखो इसका स्ट्रोक जैसे पेंसिल हमारी होती है शार्पन पेंसिल चलती है, उसी तरह से ये भी वर्क करेगा। तो इसकी हेल्प से व्हाट यू कैन डू, यू कैन ड्रॉ एनीथिंग, व्हाटएवर यू वांट टू ड्रॉ दैट यू कैन ड्रॉ हियर। And after this, last one is what? Last one is water brush. Okay, so this will give a look of watercolor. See, these all are the different brush type. ठीक है, different brush type that is available there in MS Paint में ये सारे brush types are available. Okay, so today we started the home tab. Okay, and the next class I will explain you the rest of the tools. Okay, so we will meet in our next class. Till then, bye bye.